मेरे को पता नहीं मॉड माइनक्राफ्ट में कितनी मुश्किल से बेस्ट राइटर मेरे को पता है। एंड बस तो लोगों को आता है सीजन 1 के मॉड माइनक्राफ्ट के 5th एपिसोड में। एंड वाओ एंड ये क्वालिफाइंग स्केलेटन हमको अभी से अटैक कर रहा है। कम ऑन यार, अभी थोड़ी स्टार्ट में आज नेदर में की है। कम ऑन, enjoy your days man, enjoy your days of death। भाई क्या पीछे भी मार रहा है। स्ट्रेटजी के साथ घर एक्सप्लोर करें। ये अब काफ़ी वियर्ड लगेगा कि आज नेदर नाम की हर कुछ एक्सप्लोर करना है। What? मैं अपना हाथ ही चार ही बार था। टॉर्चेस मतलब टॉर्चेस पे क्लिक कर रहा था। टॉर्चेस या कुछ हो नहीं रहा था टॉर्चेस से। नेदर को एक्सप्लोर करना है मेरे को। Guys, Nether is like the worst place we want to explore. But guys, mod Minecraft के Nether में आज तक मतलब एक्सप्लोर नहीं किया। Oh my goodness, कितने सारे प्लेस मैं अभी तो ब्लॉक के लिए था। Wow man, oh wow। पिगलिन नहीं है तो देख सकते हो बस, पिगलिन कोई नॉर्मल पिगलिन नहीं है। कुछ तो नया मिलता है हम लोगों को। वाह कैसे हील करता है भाई ये नॉर्मल पिगलिन। ट्रेड ओ भाई शील्ड टूट गई। ये ट्रेड 1 अच्छा ये भाई शील्ड ही मेरे पास है। शील्ड ये ब्रूट पिगलिन क्या दिया इसने। अबे दिया क्या भाई इसने। ओ भाई तो बहुत लैगी हो गई है। ओ भाई गाइस भाई गेम बहुत लैगी हो गई थी भाई। मैं इन्वेंटरी नहीं ऊपर कर पा रहा अब। व्हाट भाई मॉड माइनक्राफ्ट का इस पंगा चलता रहता है। अब खुलेगी नहीं। ओ भाई इतने फिशेस कैसे पड़ी। डेफिनेटली गाइस लाइक कोई ग्लोबल वार्मिंग की चीज़ें यूज़ करी। बट गाइस ये फिशेस मरी कैसे। ओके आई विल जस्ट कलेक्ट देम। अगर मैं इन्वेंटरी ओपन हो रही तो गाइस एक ही काम करना पड़ेगा हमको। आई नो लामा कि तू भी कंफ्यूज है क्या करना है। अबे चेस्ट खोली थी वो गाइस को इसको वापस से रीलॉक करके देखना पड़ेगा यार। इससे दिक्कतें आती रहती है गाइस मॉड माइनक्राफ्ट में। Okay, I am back. हाँ भाई मेरी एनुअली बनाया था, अभी थोड़ा सा टूट गया। यप अब ओपन हो गया। पता
ना, नेदर के साथ होता रहता है लैग गाइस। एंड या मॉड माइक्रोफॉट में अभी तक हमारे पास ज़्यादा सामान आया है। ये एपिसोड 5 है यार, अभी तक हमारे पास लाइक इनफ डायमंड्स या डायमंड कार बनाने के लिए हमारे पास ये बीकन भी आ चुके हैं जैसे। दैट्स एक चीज़ है जिसके को मारना है। एंड गाइस वो चीज़ ना भाई कुछ ज़्यादा ही ऊपी सी चीज़ है गाइस। गाइस बिल्कुल मिला तो एक स्लाइम बॉस कोलोसस भाई, बोल रहे इस मॉड के एक और बॉस है गाइस जिससे लड़ने की सब सोच तो रहा हूँ भाई। मैं पूरा इसी के लिए सोच रहा हूँ कि मैं उससे लड़ूँ। यस गाइस व्हाई नॉट, हम क्यों ना लड़े सीरीज में यार, मतलब इस मॉड से इसको पूरा एक्सप्लोर करना चाहते हैं गाइस। एपिसोड 5 के और बॉस को डिफीट करना बढ़िया ही रहेगा। सो गाइस तो लोग बस ऐसे करें कि बस थोड़ी देर रुको गाइस। हियर इज दिस थिंग भाई, ये आपको स्लाइम हुई है ये ओ भाई ये और बहुत बढ़िया हमारी कि भाई ये इतने ज़्यादा स्लाइम स्पॉन करवा देगा ना कि एकदम दिक्कत ही आ जाएगी यार हमको। इतना ज़्यादा स्लाइम स्पॉन करवा रहा है, एक्चुअली करवा रहा है इतना ज़्यादा स्लाइम स्पॉन करवा देगा क्या चीज़ है। मैं इसको पानी में मार सकता या पानी नीचे रखो। ड्रोन्स कैन स्विम, मतलब स्लाइम, इस स्लाइम को भी मार देते गाइस। एंड फिर भाई इस स्लाइम को भी मार दो तो इनके बॉस को भी इतने हम मार सकते हैं भाई। क्या खतरनाक बॉस है। नहीं गाइस यार हम लोग गोलम बॉस भी मार सीरीज में, व्हाई नॉट कि हम इसको मारे। I just need some oxygen and want to go down। भाई इसने देखो कितने स्लाइम आ गई। ओ भाई मेरे को ऐसा एक्चुअली पता था कि यार ये ऐसा भी करता है कि मेरे को एक्चुअली बस यही पता था कि पानी में ये हेल्थ डैमेज लेता है, मेरे को बस यही पता था। मेरे को इस बॉस के बारे में और ज़्यादा नहीं पता था। ओ भाई मॉडेड माइनक्राफ्ट, डोंट डू दिस विद मी। ये लाइक लिटरली देखो इस पीए इन्वेंट्री को, पीए इन्वेंट्री भाई व्हाट इन्वेंट्री भाई बहुत हार्ड है इसको मारना। तो लोग देख तो गाइस मेरी हेल्थ कितनी कम है, लाइक बॉस को मार रहे हैं हम, इट्स वर्थ इट एक्चुअली। में ना गाइस हमें बॉस को मारना ये नहीं पूछता, मैं ये नहीं पूछता भाई। क्या तगड़ा डैमेज दे रहे हैं भाई वो लोग। उधर कितने स्लाइम है बे, ये तो स्टक ही हो गया ऐसा लग रहा है। लग भी क्या रहा है ये स्टक ही हो गया। अगर ज़्यादा ऊपर जाऊँगा वो मेरे को डैमेज देंगे, तो मैं ऐसा करता हूँ इसको इधर से मारना शुरू करता हूँ। ओके वाटर से भी ले रहा है डैमेज भाई भाई भाई। अब इससे कर दे गेम लैगी। ओके अभी तक गेम लाइक ऐसी हालत पे नहीं आई कि गेम क्रैश हो रहा है कम से कम। ये इन्वेंटेड डाई मैन भाई, इसको स्पॉन होते हुए भी क्यों ही देखेगा। अब मैं इसको मारने आ गया और इसकी हेल्थ भी कम रह गई भाई। मजाक नहीं यार, इसकी हेल्थ काफ़ी कम है और ऊपर से बॉस है जिसको मार रहे हैं। कम से कम आज हमने ये पता लगा लिया एक और नेदर क्रिएचर का, और भाई इस बॉस को मारने में बहुत मजा आएगा। कम ऑन डाई माय ब्रो यू कैन डाई लाइक दिस। ओह
शेड यू कैन डाई, यू कैन डाई, यू कैन डाई। भाई कोई आपको मरने से रोकेगा, आप मर सकते हो। कोई आपको मरने से रोक रहा। एंड या गाइस बाय द वे ये स्लाइम कोलोसस स्लाइम का अंडा है भाई। जो स्पॉन होता है अंडा हैच करता है जो इसीलिए इस अंडे से मैं एक और स्पॉन करवा सकती हूँ। मैं एक और स्पॉन करवाना चाहती हूँ। लाइक व्हाई आई वांट टू स्पॉन दिस वन अगेन। इसको मार दी ना। एंड गाइस ये टेमेबल नहीं है। गाइस भाई अगली मॉड सीजन में भाई को टेमेबल आने वाला है। गाइस यार सीजन 2 जब मैं मॉड सीजन आएगा तो भाई मैं तो लोग एक चीज़ कहती हूँ उस पर यही वाला वर्ल्ड खेलूँगा, यही वाले मॉड साथ नहीं खेलूँगा। मैं अलग मॉड साथ खेलूँगा इस सीजन में। थोड़े से सेम मॉड्स हो सकते हैं थोड़े से बस। एंड उस पर अलग मॉड साथ खेलने लूँगा। लाइक भाई क्या ऊपी मॉड्स है भाई सेडॉन में। लाइक सीरियस मैन यार वो लिटरली ऐसा मेरे को हज़ारों सालों के लिए स्लाइम ही कंप्लीट करना है। पर पहले तो इस तीन मार अच्छा स्नोबॉल छोड़ रहा है। गाइस और तुम लोग पता हो तो इसे डॉन में अगर स्नोबॉल फेंकते तो स्लाइम स्पॉन होता है। ये तो मरने वाला है बे। इसको मैं ही मार देती हूँ। ये मार दिया। बस एक्सपी मिलना था इससे। कुछ तो और भी मिला। 122 लेवल्स रॉयल स्लाइम बॉल। ओ भाई साहब ये आई थिंक कोई ट्रॉफी की तरह है। ये आई थिंक ट्रॉफी ही है एक्चुअली में। बस हमको ट्रॉफी मिली है। ये रॉयल स्लाइम बॉल एक ट्रॉफी है। वो तीन पोज है ओ भाई। एंड नाउ गाइस वी स्टार्टिंग डाइंग एंड या वी डाइड। एंड हम लेके आए अपने साइड ट्रॉफी जो है रॉयल। अबे बोलने तो दे। लेदर चाहिए लेदर। बस कुछ टाइम पहले यहाँ पे एक लामा स्पॉन हुआ था जो एक ट्रेडरी वाला स्पॉन हुआ था। इसकी हाइट चाहिए थी मेरे को। एडगस मेरे को बना रहा था आइटम फ्रेम। वेट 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 ओ यार एक स्टिक की कमी है। ओके मुझे तो लगा ही नहीं था कि इसकी स्टिक चाहिए होगी। मैं भूल ही गया था यार। गाइस और हम आए मॉडल खेलने क्योंकि नॉर्मल स्पीड नहीं बता। ओह माय गॉड उधर दो लामाज है। ओ भाई वाइट लामा। मैं इनको मार सकता हूँ लाइक या मार ही देते हैं। कम हियर मैन। हाँ हाँ की बड़ी भाई थूको मत। मैं ही तुम्हारा मालिक बनने वाला हूँ अगर मेरे को लीड मिल जाए। ओके लीड मिल गई। वैसे ही कुछ एक कोई लेके आया कोई फ्लाइंग बॉस को पिकअप ही नहीं की। भाई वो देखो परेशान कर रहा होगा भाई ये तू अपने ऐसे दोस्त से मिलना चाहता होगा जो तेरे को ऐसे करके परेशान करे। तू मेरे साथ ये दोनों ही आएंगे। That's nice. चल तू अपने तेरे दोस्त को अकेला ही छोड़।
सेम टाइम। ये दो तीन लामाज हो गए मेरे आइलैंड पे, और ये तीसरा क्या कर रहा है इधर? तीसरा क्या कर रहा है? तीसरा क्या कर रहा है? मेरे पास रॉयल स्लाइम बॉल दे एंड गाइस बस एक काम करना है जो है अभी, एक्सप्लोरिंग द नेदर और बीकन को एक्टिवेट करना। बस बीकन को एक्टिवेट नहीं करे तो भाई ठीक ही है, प्रॉब्लम तो है नहीं। एंड एक्सप्लोरिंग द नेदर जब हम करने वाले गाइस एक्सप्लोरिंग द नेदर, अब 5वें एपिसोड में सीजन 1 एंड करने वाले। अभी और भी बहुत कुछ पड़ा है एंड गाइस एक्सप्लोर द नेदर भी करेंगे। अभी और भी बहुत सी चीज़ें गाइस एक्सप्लोर करनी है इस गेम में। एंड मतलब मैं चाहता हूँ तो पूरी बॉर्डर सीजन एंजॉय करो गाइस। एंड गाइस हमने आज खात्मा कर दिया है स्लाइम बॉस कोलोसस का। एंड या दैट्स इट। मेरे को एंडरबॉल चाहिए थी यार, मेरे को लेके आनी चाहिए थी स्लाइम बॉस कोलोसस से लड़ने के लिए। वो उसका अंडा भी मिलता बट मैंने क्या करना है उसका। So, guys, आज के एपिसोड बस नहीं, hope you enjoyed and I will see you in my next show. तब तक के लिए bye bye.